Hello, second class. Let's start today's EVS class. Students, tell me what made your day bright today? किसने आपके डे को ब्राइट बनाया है? What was shining in the sky at night? और नाइट के टाइम स्काई में क्या शाइनिंग कर रहा था? Students, the sun makes the day bright and the moon and stars shine to make the night bright. Clear? Students, as you know, we are doing block 20 in the sky and today we will learn about the differences between the sun, the moon and stars. Now students, here is a question for you. Tell me, what is the difference between the sun, the moon and stars? Sun, moon or stars mein kya difference hai? Students, the shape of the sun is round. Sun ki shape kaisi hoti hai? Round. Moon also has a fixed shape. But from the earth, we see its different shapes. हमें अर्थ से उसके different different shapes दिखती हैं. क्यों दिखती हैं? Because we see only the part of the moon on which light of the sun falls. क्योंकि हमें moon का उतना ही part नज़र आता है जितने part पे sun की light पड़ती है. So, we can say moon has different shapes. इसीलिए हम कह सकते हैं कि moon की different shapes है क्योंकि हमें different different shapes दिखाई देती हैं उसकी. Stars have a fixed shape, fixed and round shape. As they twinkle, the shine gives them the star shape. जैसे ही वो twinkle करते हैं, हमें उनकी star shape नज़र आती हैं. Students, the sun looks the brightest. Sun जो है, वो इन तीनों में सबसे brightest नज़र आता है. The moon is smaller than the sun. Stars look smallest. The sun is yellow, the moon is silver. Stars look silver and white in color. We can see one sun, one moon and many stars. Clear? हमें एक sun नजर आता है, एक moon and many stars. I hope you understand that. Now students, tell me, what is same among them? What do you know about the light they throw? Students, let's discuss some important facts about this lesson. Students, the sun, the moon and stars are a part of sky. The sun has light of its own. Sun ki khud ki light hoti hai. The moon does not have light of its own. Moon ki khud ki light nahi hoti hai. It throws back the light of the sun. ये उसी लाइट को वापस भेजता है जो लाइट सन की उसके ऊपर पड़ती है. इसके ऊपर सन की लाइट पड़ती है, फिर वो उसको थ्रो बैक करता है, यानी वापस भेजता है, जो कि हमें दिखाई देता है ये वाइट और सिल्वर कलर का. क्लियर? दिस लाइट इज कॉल्ड मून लाइट. स्टार्स ट्विंकल विद लाइट ऑफ देयर ओन. द सन इज हॉटेस्ट. इट इज़ अ बॉल ऑफ फायर. सन जो है बहुत गर्म होता है बिकॉज इट इज़ अ बॉल ऑफ फायर. It makes us feel warm. ये हमें warm feel कराता है. The moon and stars do not give heat to us. Stars are very big in size. They look small because they are very far away from us. ये हमें छोटे इसलिए नज़र आते हैं क्योंकि ये हमसे बहुत ज़्यादा दूर हैं, वरना ये भी साइज़ में बहुत बड़े हैं. क्लियर? आई होप यू अंडरस्टैंड दैट. नाउ इट्स टाइम फॉर हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन. क्वेश्चन इज, Why are we not able to see stars in the day? हमें डे में स्टार्स क्यों नहीं नज़र आते? स्टार्स आर ऑलवेज प्रेजेंट इन द स्काई. वो हमेशा स्काई में प्रेजेंट रहते हैं. वी कैन नॉट सी दैम इन द डे बिकॉज ऑफ द ब्राइट लाइट ऑफ द सन. क्योंकि सन की ब्राइट लाइट के कारण हमें वो दिखाई नहीं देते हैं. आई होप इट इज़ ऑल्सो क्लियर टू यू ऑल. नाउ स्टूडेंट्स, प्लीज ओपन योर कंटेंट बुक ऑफ EVS लेसन नंबर 3. Sun, moon and stars. The sun is the brightest thing in the sky. Sun sabse brightest thing hai sky mein. It is like a ball of fire. It gives us heat and light. Ye hume kya deta hai? Heat or light. It makes our day bright and warm. Ye humare day ko bright or warm banata hai. We should not look at it directly. Hume iski taraf directly nahi dekhna chahiye kyunki isse hamari eyes ko harm ho sakta hai. The moon shines in the sky at night. It has a grey surface. इसका surface कैसा है? Grey color का. It rotates around the earth. ये
अर्थ के चारों ओर चक्कर लगाता रहता है. द मून हैज नो लाइट ऑफ इट्स ओन, मून के पास खुद की लाइट नहीं होती. इट शाइन्स एज इट्स सरफेस बाउंसेस ऑफ लाइट फ्रॉम द सन, ये किस लिए शाइन करता है, क्योंकि सनलाइट जब इस पर पड़ती है तो ये उसी को थ्रो बैक करता है. एज इट रोटेट्स अराउंड द सन, सॉरी एज इट रोटेट्स अराउंड द अर्थ वी सी डिफरेंट सनलाइट सेक्शंस ऑफ द मून, हमें मून के डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस नज़र आते हैं जैसे जैसे ये अर्थ के चारों ओर चक्कर लगाता है. दीज आर नोन एज द फेजेज ऑफ द मून, इनको किस नेम से जाना जाता है, फेजेज ऑफ द मून. स्टार्स, देर आर मैनी स्टार्स इन द यूनिवर्स, एट नाइट वी कैन सी द स्टार्स ट्विंकलिंग इन द स्काई, नाइट में हमें स्टार्स ट्विंकलिंग करते हुए नजर आते हैं ना, चमकते हुए नजर आते हैं. स्टार्स हैव देयर ओन लाइट, देर आर सम स्टार्स दैट आर बिगर देन द सन, कुछ स्टार्स ऐसे हैं जो कि सन से भी बिग हैं. हाउ एवर स्टार्स ऑलवेज लुक स्मॉलर देन द मून एंड द सन एज दे आर वेरी फार अवे फ्रॉम अस, वो हमें छोटे क्यों नज़र आते हैं, क्योंकि वो हमारी अर्थ से बहुत ज़्यादा दूर हैं, इसलिए वो हमें छोटे नज़र आते हैं. आई होप लेसन इज़ क्लियर टू यू ऑल. नाउ दीज आर योर कीवर्ड्स, सन, मून एंड स्टार्स. यू हैव टू राइट दीज कीवर्ड्स इन योर नोटबुक. नाउ प्लीज़ ओपन योर वर्कशीट S3, सन, मून एंड स्टार्स. फर्स्ट क्वेश्चन, मैच द फॉलोइंग, आपको मैच करना है. सो ए पार्ट इज ब्राइटेस्ट थिंग इन द डे, डे में सबसे ब्राइटेस्ट थिंग कौन सी होती है, सन. मैनी इन नंबर्स, नंबर्स में बहुत ज़्यादा कौन होते हैं, स्टार्स. चेंज इट शेप, अपने शेप को कौन चेंज करता रहता है, मून. हैव लाइट ऑफ देयर ओन, इनकी खुद की लाइट होती है सन एंड स्टार की. शाइन एट नाइट, नाइट को कौन शाइन करते हैं, मून एंड स्टार्स. सो यू हैव टू कंप्लीट दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर टू, विच थिंग इन द स्काई मेक्स अस फील वॉर्म, कौन सी थिंग है स्काई में जो हमें वॉर्म फील कराती है. यस, सन. Sun in the sky makes us feel warm. When do we see it? We sees it at in the day sky. हम इसको दिन के टाइम पे देख सकते हैं. क्लियर. क्वेश्चन नंबर बी, हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम द मून, ये मून से कैसे डिफरेंट है. राइट टू डिफरेंसेस, आपको टू डिफरेंसेस राइट करने हैं. सन हैज इट्स ओन लाइट बट मून डज नॉट हैव इट्स ओन लाइट, इट throws back the light of the sun. Clear? Sun has fixed round shape, but moon does not have fixed shape. It changes its shape every night. ये अपनी shape को हर night को बदलता रहता है. कौन बदलता रहता है? Moon. But sun की shape fix है. Question number 3. What would happen to the stars if there was no sun? अगर sun नहीं होता तो stars के साथ क्या होता? We can see stars in the whole day. हमें पूरे दिन में सिर्फ stars ही नज़र आते हैं, because they would not be hidden by sunlight. क्योंकि ये फिर sunlight से hidden नहीं हो पाते, क्योंकि day time में भी stars होते हैं लेकिन हम sunlight के कारण उनको देख नहीं पाते. So you have to complete this worksheet. Now you have to complete practice question number 5. What is the difference between a sun and a star? Star और sun में क्या difference है? And question number 6, what is the difference between the sun and the moon? Sun or moon mein kya difference hai? So you have to write practice question number 5 and 6. Thank you everyone for watching this video.